हेलो व्यूअर्स एंड माय सब्सक्राइबर D1 राइडर्स की इस चैनल में आप सभी का स्वागत है। और मैं माफ़ी भी चाहता हूँ कि काफ़ी टाइम से मेरा जो वीडियो आने वाला था वो आया नहीं, और अभी हाल में मैं नया अपलोड कर रहा हूँ। आप देख सकते हो ब्यूटीफुल प्लेस है, और बड़ौदा से 48 किलोमीटर से, जैसे कि आप पावागढ़ तरफ या चापानेर जाओ तो उससे 48 किलोमीटर से, तो आप मानो तो बेटर है कि अगस्त में जाओ तो ये प्लेस आपको देखने में बहुत अच्छा लगेगा। बाकी तो वहाँ से वाटर फ्लो होता नहीं है, बट अगस्त के अंदर बहुत अच्छा उसका व्यू होता है। तो आज का व्लॉग हम जो बनाने वाले हैं वो है चापानेर से हाथनी माता का, और आप देख सकते हो ब्यूटीफुल प्लेस कैसा है। तो देखते हैं हम आगे का जो मेरा व्लॉग है वो।